दोस्तों आपकी स्क्रीन पर जो जवान दिख रहा है, जानते हो ये कौन है और कौन सा गाना गा रहा है? जानकर आपकी भी आंखों में आंसू आएगा। अगर आप भी इंडियन आर्मी को रिस्पेक्ट करते हो तो ये वीडियो हमारे जवानों के लिए आपको एक बार जरूर देखना चाहिए। दरअसल इस जवान का नाम है मुदस्सिर अहमद, जो हाल ही में जम्मू कश्मीर के बारामूला में आतंकवादियों के साथ लोहा लेते हुए शहीद हुए। लेकिन शहीद होने से पहले 3 आतंकवादियों को मौत के घाट उतार दिया। लेकिन इंतफाक तो देखिए, ये जवान शहीद होने से पहले अपने देश के लिए गाना गा रही थे, वो अब वायरल हो रहा है। इस गाने में वो गा रही थे, हम जिएंगे और मरेंगे ये वतन तेरे लिए। और हुआ भी कुछ ऐसा। ऐसे वीर जवान की आत्मा को शांति दे भगवान। इस जवान के लिए 1 लाइक जरूर करना।